चुम्मा। हेलो दोस्तों, मैं चंदू सबका बंधु। तो दोस्तों आज हाजिर है नए चैलेंज में। आज के चैलेंज में दोस्तों मैं लेकर आया हूँ एक फुल प्लेट पैकेज चाउमीन और 2 समोसे, 250 ग्राम पनीर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं आज आया हूँ प्रकृति की गोद में। तो आप देख सकते हैं जमुना जी का किनारा है। तो जमुना जी के किनारे पर मैं आज चैलेंज करने वाला हूँ और जमुना में पानी भी भरपूर है और आज मेरा जोश भी भरपूर है। और दोस्तों आप इसमें पनीर डली हुई है, ये 250 ग्राम पनीर है, मैंने टुकड़े कर करके डाल रखी है। और इस पूरे खाने को मैं खाने वाला हूँ सिर्फ 5 मिनट में। 5 मिनट के अंदर पूरा का पूरा खाना फिनिश कर दूंगा और अगर नहीं कर पाया तो डूब मरूंगा इस नदी में। चुम्मा चुम्मा। तो दोस्तों देर नहीं करता, अपना चैलेंज शुरू करता हूँ। 3, 2, 1 गो। समोसे के साथ तो दोस्तों लालच है मुझ पे कि मैं इस प्रकृति की गोद में भी हार गया। इतनी चाउमीन में 5 मिनट में ही नहीं खा पाया। तो दोस्तों अब मैं हार गया हूँ, तो मैं पानी में जाऊंगा और डूब मरूंगा। तो दोस्तों पानी गहरा नहीं है, पानी बहुत ही कम है, मैं डूब नहीं पाऊंगा। तो मेरा डूबना और कैंसिल हो गया है, मैं मन नहीं रहा हूँ, मैं पानी के अंदर नहीं डूब रहा। अब मैं जाऊँगा जमुना जी के किनारे पर, उठक बैठक लगाऊंगा 40। तो दोस्तों उठक बैठक लगा चुका हूँ मैं प्रकृति की गोद में। मैं वीडियो खत्म करता हूँ, थक गया हूँ मैं। आप देख सकते हो पसीने छूट गए मेरे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ अगले चैलेंज में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।